Hello बच्चों, let's read the question. The question says engine 1 has efficiency of 0.18 and requires 5500 joule of input heat. Q1 is 5500 joule. To perform a certain amount of work, कुछ work को perform करने के लिए इतना heat की जरूरत होती है. Okay. Engine 2 has an efficiency of 0.26 and perform the same amount of work. Second engine जो हमारे पास उसको उसकी efficiency 0.26 है और same amount of work करता है. हाउ मच इनपुट हीट डज द सेकंड इंजन रिक्वायर. तो Q2 कितना होगा हमको ये फाइंड करना है. चार ऑप्शन है, हमको इनमें चूज करना है एक. लेट्स सॉल्व इट. की कॉन्सेप्ट ऑफ दिस क्वेश्चन इज दैट वी शुड एक्चुअली तो ये जो हीट इंजन के क्वेश्चन होते हैं इसमें कौन सा में सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स होता है. सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में यूज होता है जिसमें कि हम हीट इंजन की बात करते हैं. ओके. फॉर फर्स्ट वी हैव वी कैन जस्ट मेक अ डायग्राम and this is how a engine look like. T1 and T2 will be here and Q1 और Q2 में से लिख सकते हैं. यहाँ ये वर्क डन हो जाएगा आपका. ठीक है, ये आपका सोर्स हो जाएगा जो कि हाई टेम्परेचर पे होता है और ये आपका सिंक हो जाएगा जो कि लो टेम्परेचर पे होता है. ओके. सो इंजन वी हैव ईटा 1 लिख सकते हैं और सिंपल ईटा लिखते हैं. एफिशिएंसी W अपॉन क्यू एस. ओके. सोर्स का जो तो ये एफिशिएंसी हमको दी है 0.18 इक्वल्स टू डब्ल्यू अपॉन डब्ल्यू क्या है, वर्क डन आपका, और ये हमको दिया हुआ है इतना जूल है. सो वर्क डन विल बी हियर इज 990 जूल विल बी अवर फर्स्ट वर्क डन. एंड फॉर सेकेंड इंजन वी हैव eta 2 will be equals to 0.26 and 0.26 equals to work done is similar as it is written. So we can write 0.26 इक्वल्स टू वर्क डन कितना आया था पिछले बारी में 990 अपॉन Q1 डैश लिख लेते हैं. सो Q1 डैश विल बी 3807.69 approx joule. Okay, so this is our required answer. Let's check the options. So the nearest option, इसका सबसे nearest option कौन सा है? C. So C will be our required answer. I hope you understood it well. Best of the